السلام عليكم. عليكم السلام. عليكم السلام. جی سارے جوائن ہو گئے. سٹارٹ کرتے ہیں. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك لحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. خوب، کل کے درس میں ہم لوگوں نے کیا پڑھا تھا؟ کوئی بتائے گا؟ کیا عبارت تھی؟ کیا بتایا تھا؟ نہیں، چھٹے شب کی جو ہے چار رکعت نماز تھی، ہر رکعت میں ہم کے پاس سورہ ملک، سورہ ملک تھی. ٹھیک ہے، آج ہمارا جو ہے چھٹا روزہ ہے، یعنی چھٹے دن کا جو ثواب ہے ایک روزہ دار کے لیے وہ کیا ہے؟ دیکھتے ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ ماہ رمضان المبارک میں اللہ تعالیٰ چھٹے دن تم کو بہشت دار السلام میں 1,00,000 شہر عطا کرے گا. ہر شہر میں 1,00,000 گھر ہوں گے، ہر گھر میں 1,000 ذرائع طولانی، یعنی ذرائع طولانی ایک ہاتھ کے برابر. خوب، مقدار بتائی گئی ہے وہ. خوب، 1,00,000 تخت ہوں گے اور ہر تخت پر ایک بیوی حور العین ہوگی جس کے پاس 30,000 ملبوسات سے در اور یاقوت سے بنے ہوئے ہوں گے، اور ملبوسات کو 100 کنیزیں اٹھائے ہوں گی. یعنی چھٹے دن کا جو ثواب ایک بندے کو مل رہا ہے وہ یہ کہ ملبوسات لباس کو کہتے ہیں، لباس کی جمع، کپڑے پہننے والے، لباس کی جمع. ٹھیک ہے، یہ جو ملبوسات ہیں مثلا پہننے والے کپڑے ہیں جو بھی. خوب، وہ جو کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں کہ ماہ مبارک رمضان کے چھٹے دن کا جو ثواب ایک بندے کو اللہ دیتا ہے وہ یہ کہ بہشت میں 1,00,000 شہر عطا کرے گا اسے. ٹھیک ہے، اس ایک بندے کو 1,00,000 شہر عطا کیا جائے گا، ہر شہر میں 1,00,000 گھر ہوں گے، اور ہر گھر میں یعنی 1,000 ذرائع طولانی. 1,000 ذرائع طولانی یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو 1,000 مثلا ایک ہاتھ کے جو برابر ہوتی ہے ذرا، ایک وہ جو ہے وہ عطا کیا جائے گا گھر میں جو ہے، یعنی اس کی مقدار بتائی گئی ہے. خوب، وہ مقدار بتائی گئی ہے کہ گھر میں 1,000 ذرائع طولانی ہوں گے اور 1,00,000 تخت ہوں گے، اور ہر تخت پر کیا ہے اس بندے کے لیے مثلا ایک حر قرار دی جائے گی. حر جو ہوگی وہ حر کس طرح ہوں گی، یعنی جو لباس ان کا پہننے کا ہوگا، ٹھیک ہے، وہ در اور یاقوت سے جو ہے وہ بنا ہوا، یعنی جڑے ہوئے ہوں گے، یعنی ان کے لباس بھی عام نہیں ہوں گے بلکہ قیمتی پتھروں سے جڑے ہوں گے، در اور یاقوت سے، اور ان کے جو لباس ہوں گے وہ 100 کنیزیں اٹھائے ہوئے ہوں گے. یعنی اتنا قیمتی لباس، اتنا یعنی بہت زیادہ ویلیوبل والا جو ہے لباس وہ پہنے ہوئے ہوں گی. یعنی اس طرح سے اس کے لیے اس کے گھر کو سجایا جائے گا کہ 1,00,000 شہر، ہر جو ہے شہر میں 1,00,000 اس کے گھر ہوں گے، اور گھر میں اس کے اس طرح سے اس کے لیے
यानी बीवी यानी हुरुलाइन को सजाया जाएगा। वो हुरुलाइन के लिबास जो होंगे वो यानी वो जो लिबास का इस्तेमाल करेगी वो 30,000 लिबास उसके पास होंगे, और हर लिबास में दुर और याकूत जड़े होंगे, और वो लिबास को उठाए होंगी कौन, 100 कनीजे उठाए होंगे। ठीक है, बिहारुल अनमार जिल नंबर 96 में है। ठीक, यहाँ से ये पता चलता है कि इंसान, अभी हम देखें मुतवातिर तौर पर जितनी भी चीजें हम जो सवाब गिनते चले आ रहे हैं, जो शुमार करते चले आ रहे हैं, आप खुद देखें कि आज छठा रोजा है हमारा, छठा दिन है। ठीक है, आज हम छठे सवाब को हम गिन रहे हैं। ठीक है, ये एक महदूद सवाब है जो हम जो है छोटी सी चीज पर एक नुक्ते को समझेंगे लेकर चल रहे हैं। इसके अलावा रवायतों में, किताबों में कई कुछ चीजें आई हैं जो अल्लाह ताला जो है हमें अता करता जा रहा है मुतवातिर तौर पर, लेकिन आप देखें कि हमने एक टुकड़े को उठाया उन सवाबों में से और उसका सिलसिला शुरू किया, उसके बारे में हम जान रहे हैं। बस ये जो हम सवाब हमें मिल रहा है, ठीक है, उसी में हम देखें कि हमें क्या कुछ अता किया जा रहा है। यानी आपने देखा कि किसी भी दिन का जो सवाब है वो कोई लिमिटेड हो, कि कुछ कम लगा हो आपको कि नहीं आज के दिन तो कम था। यानी हर रोज हम पढ़ रहे हैं वो हर रोज हमें हैरान करता जा रहा है या नहीं, यानी हद से ज्यादा है, हमारी सोच से बाला है कि खुदावंद आलम हमें क्या कुछ अता कर रहा है। अब उसके अवज अगर हम अपने अमाल देखें, संजिशों में रखें, क्या है उसके सामने हमारा अमाल, कुछ भी नहीं है। है लगता है हमें कि नहीं हम बहुत ज्यादा एफर्ट्स अपना दे रहे हैं, बहुत ज्यादा हम दे रहे हैं खुदावंद आलम को, तो अल्लाह हमें इतना रिटर्न कर रहा है, नहीं, हम पहुंच ही नहीं सकते हैं खुदा की देन के बराबर। यानी एक भी चीज, मैं आपको हर जलसे में ये चीज बताती हूँ कि हम खुदा की एक नेमत का भी सारी जिंदगी शुक्र नहीं अदा कर सकते हैं या नहीं है। है कोई बंदा जो ये कह सके कि नहीं हम तो शुक्र अदा कर चुके हैं, फला एक नेमत का हमने शुक्र का हक अदा कर दिया है, कोई कोई नहीं कह सकता है कि खुदा ने हमें ये चीज अता की है तो हमने उसके शुक्र किया है। इंसान सारी जिंदगी भी सजदे शुक्र में अगर बिता दे अपनी, तब भी कोई भी एक नेमत का भी उसके शुक्र का हक अदा नहीं हो सकता है। हो सकता है या नहीं हो सकता है, कर सकते हैं हम अपनी सारी जिंदगी में भी हर चंद जो है कोशिश कर लें, लेकिन खुदा के शाकिर नहीं बन सकते हैं पूरी तरह से, जिस तरह से हक है। तो ये चीजें जो अल्लाह हमें अता करता जा रहा है, हमें जो देता जा रहा है, उसके सामने हमारे अपने आमाल क्या हो जाते हैं, बिल्कुल कम हो जाते हैं, बिल्कुल यानी ऐसे जैसे दिखाई भी ना दे। मसलन आप समंदर में एक बूंद के मानिंद भी नहीं है। ठीक है, कि खुदा हमें इतनी सारी चीजें अता कर रहा है और हम जब आमाल अपने अंजाम देते हैं उसमें भी हमारी क्या होती है, कोताहियां होती हैं। एक इबादत करते हैं हम, उसमें भी क्या है, वो इबादतें भी हमारी किस तरह होती हैं। हमने दो रकत नमाज पढ़ना है, हम सोचते हैं कि किस तरह से वो नमाज बस खत्म हो जाए। अगर सुबह में उठना है तो सुबह में हम सोचते हैं किस तरह से जल्दी जल्दी वो नमाज खत्म हो जाए, जल्दी से हम दूसरे अपने कामों में जो है वो निपट जाए। या अगर नमाज सुबह के बाद अगर हमें सोना है तो सोचेंगे हम जल्दी से जाकर सो जाए, या हमें दूसरे काम निपटाने हैं। तो इंसान क्या है, हमेशा ये सोचता है कि उन चीजों से जल्दी से निकल कर चला जाए, लेकिन असल में अगर इबादत की शीरीनी अगर इंसान चख ले, अगर उसकी इबादत का जो मजा है अगर वो इंसान को एक बार मिल जाएगा तो इंसान उससे हट नहीं सकता। आपने देखा है मसलन सुना है ना कि मासूमीन अलैहिस्सलाम की जो नमाजें होती थी, जो उनके अमाल होते थे, जो वो किरदार अदा करते थे बंदगी का किरदार, उसमें उनकी हालत किस तरह होती थी। हम सुनते हैं ना इमामों का, इमामों के बारे में कि इमाम अलैहिस्सलाम के जब वजू करते थे, यानी हमने चौथे इमाम का बिलखसूस इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम के बारे में सुना कि जब वो वजू की हालत में होते थे, मतलब वो जो वजू कर रहे होते थे उस वक्त जब अंजाम दे रहे होते थे, तो उनकी हालत कैसी हो जाती थी, उनके रंग कैसे हो जाते थे, किस वजह से होते थे, उनका रंग जो है चेहरे का पीला पड़ जाता था, वजह क्या थी, कोई बताएगा, सुना है ये रवायत। इमाम का रंग जर्द पड़ जाता था, इमाम खौफ खुदा से लगजिश में आ जाते थे, उनका पूरा बदन थर्राने लगता था जब वो नमाज में खड़े होते थे, लोग
जब सवाल करते थे, सवाल करने वाले, तो इमाम फरमाते थे कि जब मैं खड़ा होता हूँ तो अपने और बंदे, अपने खुदा के दरमियान जो है कोई भी चीज़ हायल नहीं होती, और जब मैं खड़ा होता हूँ तो यानी मैं उसकी जात के सामने जब अपने आप को करार देता हूँ तो मेरी ये हौसला, मेरी हिम्मत नहीं होती कि मैं उसकी हाजिरी में, उसके महजर में जसारत कर सकूँ, कि यानी एक सालिम एतबार से, एक नॉर्मल एतबार से मैं खड़ा रह सकूँ मसलन। यानी मेरे बदन में उसके खौफ की लग्जिश आ जाती है, मैं खौफ खुदा से डर इतना जाता हूँ कि मेरे बदन में क्या हो जाती है, यानी इमाम का बदन थर्राने लगता था, चेहरे का रंग जो है बदलता जाता था। इमाम खौफ खुदा में पूरी नमाज जो है वो रोकर गुजारते थे, उनके आंसू, उनके जो है आंखों से आंसू बहता रहता था। यानी इस तरह से यह आलम होता था मासूमीन का नमाज पढ़ने का, कि वाकया इंसान अगर दिल से इबादत में खड़ा हो जाए, यानी हम तो नहीं पहुंच सकते हैं उनकी इबादत के मियार तक, बिल्कुल नहीं पहुंचा सकते हैं अपने आप को, लेकिन अगर इंसान वाकयन किसी वक्त इस चीज का तजुर्बा करके देखेगा कि इंसान कुछ देर, आप नमाज के पहले, माने एक एक प्रैक्टिकली चीज है, धीरे धीरे जब हम छोटी छोटी चीजों को जब अंजाम देते हैं ना, तो ये धीरे धीरे चीजें क्या हो जाती है, हमारी जात में ऐड होने लगती है, यानी हमारे जात में घुलने लगती है। खूब छोटे छोटे अमल को हम शुरू कर दें, मसलन मैं आज आप लोगों को बता रही हूँ कि आप जो है अभी जो माह रमजान है, उलमा कहते हैं कि अगर आपको किसी चीज का पाबंद बनना है तो ये बेहतरीन वक्त होता है, ठीक है, माह रमजान जो है वो बेहतरीन वक्त है। मसलन किसी खातून ने कहा कि हाँ आज के बाद हमें नामहरम को नजरों उठा के नहीं देखनी है, ठीक है, हम गलत नीयत की बात नहीं कर रहे, लेकिन एक नामहरम को देखना, ठीक है, एक इंसान की अपनी जो है नजरियात अलग होते हैं। मसलन अगर इंसान किसी गुनाह की नजर से देख रहा है तो उसके तो गुनाह अलग हैं, लेकिन इंसान यूं भी तो ना चलता है फिरता है, घर में भी हमारे आना जाना रहता ही, हमारे खानदान वालों का, तो इंसान चेहरे पे तो नजर डालता ही एक नामहरम के, लेकिन अगर इंसान इन चीजों से भी क्या करेगा, खवातीन अगर इन चीजों से भी परहेज कर ले तो वो क्या हो जाता है, एक इंसान के अंदर जो वो पाकीजगी और एक इंसान के अंदर जो इफ्फत होती है, इंसान की जो तौफीकात होती है, इन सब चीजों में क्या है, धीरे धीरे इजाफा होने लगता है, वो उस चीजों में आमाल में बिल्कुल क्या हो जाती है, मजबूत होने लगती है। खूब यानी छोटी छोटी चीजें, मसलन मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि मतलब मसलन ये कि आज अगर हम मसलन ये जिक्र हो गया है कि चले इबादतों का शीरीनी क्या होती है, हम मासूमीन अलैहिस्सलाम की जिंदगी तो हम पढ़ते हैं, सुनते हैं कि वो किस तरह से इबादतों को अंजाम देते थे, सारी सारी रात नहीं सोते थे, और इस तरह अगर उसके जरा बराबर भी हमें मजा चखना है इंशाल्लाह कि हम उनमें से होंगे, कि वाकई वो जो मजा है इबादत का वो हमें मिलता है अपनी इबादत में। लेकिन अगर एक इसका जो है वो एक एक्सरसाइज अगर हमने करनी है, वाकई अगर हमें जानना है उस चीज की, हमें वो देखना है, तो ये कि आप किसी वक्त जो है कोई एक टाइम की नमाज के पहले, जब भी आपको फुर्सत मिले, जब भी आपके पास वक्त हो, तो बिल्कुल तन्हाई में बैठे 5 मिनट या 10 मिनट पहले नमाज के, बिल्कुल 5-10 मिनट आप बैठे, बैठने के बाद आप कुछ देर गौर करें जाते खुदा में। सबसे पहले अगर खुदा को पहचानना है, खुदा की जात को पहचानना है, तो इंसान को अपने आप को पहचानना पड़ेगा, अपने आप में गौरव फिक्र करना पड़ेगा। मैंने जिस तरह से आपको बताया कि अपने अतराफ में हर चीज, हर नेमतों को जो हम पर एहसान है खुदा वंदे आलम का, जिसके हम मोहताज है, जिसके हमें एहतियाज है, जिसकी हमें जरूरत है, हम उसके बिना नहीं रह सकते, हम हाथ के बिना रह सकते हैं, आंखों के बिना रह सकते हैं, अपने अपने कान, अपने आजा चवारा, एक भी हमारा, अगर हमारी कोई फिंगर भी कट हो जाती है तो हमें कितनी अजियत होती है। अगर एक इंसान की उंगली अगर कट के जुदा हो जाए, वो एक उंगली खाली कटती है और इंसान किस तरह से मोहताज हो जाता है, एक उंगली कट जाने से इंसान किस तरह से मुश्किलात में दो चार हो जाता है, होता है या नहीं होता है। अगर किसी का हाथ कट गया तो हमें कितना अफसोस होता है ना कि अल्लाह फलां शख्स का ऐसा हो गया है, अब वो बेचारे की जिंदगी कैसी मोहताजी में बिल्कुल कट जाती है। या इंसान अगर मरीज होकर बिस्तर पर आ जाता है, सेहत उससे छिन जाती है, अगर सेहत वो अपने हाथों से दे देता है तो वो किस तरह से मोहताज हो जाता है। तो ये सारी नेमतें हैं जो हमारे पास जो है हर सानिया हमारे साथ है। अब इंसान अगर चाहे खुदा की इबादत की शीरीनी वाकई अगर चाहिए इंसान को, तो वो एक एक्सरसाइज ये कर सकता है कि इंसान कुछ देर पहले नमाज के वक्त के कुछ देर पहले बैठे और इंसान खुदा की जात के बारे में गौर व फिक्र करे और देखे कि परवरदिगार आलम किस कदर हमसे मोहब्बत करता है, उसने हमें क्या कुछ दिया है। तोहफा देना, किसी की चीज को देना मोहब्बत की अलामत होती है या नहीं होती है? होती है ना। अगर हमें कोई कुछ तहाइफ लेकर आता है, बार बार हमें छोटी छोटी चीजों से सरप्राइज करता है, तो हम सोचते हैं ना सामने वाला वाओ हमारे कितना अच्छा है, हमें जो है सामने वाला हमसे कितनी मोहब्बत करता है, तो ये सब निशानियां है ना।
खूब तो अल्लाह जो हमें नेमतों पे नेमतें देता है हमारी जिंदगी में, सरप्राइजेस जो आते रहते हैं जिससे हम बिल्कुल चकाचौंध रहते हैं कि हाँ फला चीज की तो उम्मीद नहीं थी लेकिन हमें मिल गया, तो ये भी तो खुदा की मोहब्बत है कि उसने हमें इतना सब कुछ नवाजा है। हम उसके महजर में जसारत तो करते हैं लेकिन परवरदिगार आलम अपनी रोजी से हमें कभी भी गाफिल नहीं रखता, हमें अपनी रोजी से कभी भी जो है उसके साये से नहीं हटाता। हमें जो अता करना है वो हमें नेमतों में हमेशा घिरा रखता है, वो हमें हमारी जरूरियात को किसी ना किसी तरीके से हमें वो सब कुछ मिलता रहता है। अब हम जब इंसान जो है अगर ये चीज करता जाए कि मसलन अगर खुदा की जात के बारे में गौर व फिक्र करे और उसके देने के बारे में कुछ नहीं, तो हम हर रोज तो आप पढ़ रहे हैं ना कि हमें ये खुदा जो है आज के अवज में इतनी चीजें दे रहा है, आज के अवज में इतनी चीज दे रहा है। अब हम इस इंसान जो है उसी को मेमोराइज करे, उसी चीज को याद करे कि खुदावंद आलम ने आज के बदले हमें क्या दिया, ठीक है, तो आप देखिएगा अपने आप जो दिल की जो असर होते हैं, दिल पे जो असर होते हैं वो अपने आप तब्दील होंगे, ठीक है। उस दिन जब आप नमाज उस वक्त पढ़ेंगे ना तो आपकी दूसरी नमाजों से वो नमाजें अलग होंगी। अब यही चीज अगर आप जारी रखेंगे अपनी रूटीन में ले आएंगे, हर रोज किसी एक टाइम आप ये काम अंजाम दे दें, तो आप देखें कि धीरे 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 आपकी इबादतों का ढंग, आपकी इबादतों का रंग, आपका सलीका बिल्कुल बदलता चला जाएगा। और उसके बाद इंशाल्लाह इसी माह मुबारक के आखिरी अय्याम में आप जब नमाजें पढ़कर उठेंगे तो आप देखेंगे कि इस नमाज की शीरीनी क्या थी, इस नमाज की मिठास क्या थी, ये इबादतों में हमारे महीने भर पहले इबादतें हमारी क्या थी और अब जब इख्तिताम को आ गया है माह खुदा तो उसमें हमने क्या हासिल किया। और फिर यही रूटीन, यही तरीका, यही सलीका इंसान जो है कंटिन्यू रखेगा अपनी जिंदगी में तो धीरे धीरे उसकी जिंदगियां क्या हो जाएंगी, तब्दील हो जाएंगी। कुछ भी नहीं करना है आपने, बस अपने अतराफ की चीजों पे गौर व फिक्र करना है, खुदावंद आलम का शुक्र अदा करना है, अल्लाह की जात के बारे में फिक्र करना और इबादत के लिए उसके महजर में खड़े हो जाना है, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। बस इतना छोटा सी भी चीज आप कोई स्टार्ट कर दें, देखें फिर आप दिन ब दिन जो है ये चीज जो है तब्दील होना शुरू हो जाएंगी। खूब सिर्फ जान लेना और सुन लेना तो हमारे लिए काफी नहीं होता है ना, इंसान इल्म के साथ साथ क्या है, इंसान को अमल पैरा होना बहुत जरूरी है। अगर अमल नहीं है तो सारा इल्म किसके मानिंदे है, किसी को मालूम है वो रवायत किसकी मिसाल इमाम ने दी है, ऐसा इल्म यानी बेअमल इल्म किसके मानिंद होता है, पता है किसी को? इमाम ने फरमाया है कि बेअमल इल्म इस तरह से है जैसे किसी गधे पर, किसी औलाक पर आप किताबों का ढेर लगा दें, वो गधा उस किताबों को यानी वजन तो संभालेगा लेकिन उससे कुछ हासिल कर सकता है नहीं ना। कितनी भी कीमती किताबें आप उसकी जो है पीठ पे लाद दें, वो सिर्फ बोझ उठाएगा उसका और उठा के चलेगा, लेकिन कोई असर पड़ता है उस गधे पर, कुछ सीखता है वो? नहीं सीखता है। तो बेअमल इल्म भी हमारा इसी जानवर के मानिंद हो जाता है कि हम इल्म का बोझ तो अपने ऊपर डालते रहते हैं अपने जहनों पे हमारे नक्श हो जाता है, लेकिन जब तक अमल नहीं है तो वो इल्म काम का है हमारे नहीं काम का है। चलें आज की जो दुआ है हमारी वो क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, اللهم لا تخذلني فيه لتعارض معصيتك ولا تضربني بسيئات نقيمتك وزحزحني فيه من موجبات سخطك بمنك ويديك يا منتهى رغبة الراغبين। اے اللہ مجھے اس مہینے میں اپنی نافرمانی کے قریب جانے کی وجہ سے نظر انداز کر کے تنہا نہ فرما اور مجھے अपने इंतकाम के ताजियानों से न मारना और आज अपने फजल एहसान के वास्ते में वास्ता मुझे अपनी नाराजगी के कामों से बचाए रखना। ए रगबत करने वालों की आखिरी उम्मीद का कितनी बेहतरीन दुआ है, वाकई अगर इंसान बिल्कुल खुलूस नियत से इसकी गहराइयों में जाए तो इंसान अल्लाह का जो वजूद है, अल्लाह के जो
एहसासात हैं उसे पूरे वजूद से महसूस कर सकता है। यहाँ पर बंदा अपने खुदा से इल्तिजा कर रहा है कि परवरदिगार आलम, इस माह में जो तेरी नाफरमानी के करीब जाने की वजह बन जाता है, उन चीजों से हमें दूर रख, यानी हमें नजरअंदाज करके तन्हा ना करना दो, यानी वो चीजें, यानी बंदा अपने खुदा से इल्तिजा कर रहा है कि इस महीने में तू क्या करना, अपने नाफरमानी के करीब जाने की वजह से, यानी वो चीजें जो तेरी नाफरमानी करने पर हमें मजबूर कर देते हैं, यानी हम मजबूर हो जाते हैं, वो चीजों को अंजाम देते हैं और फिर तेरी नाफरमानी हमसे सरजद हो जाती है, हम तुझसे दूर हो जाते हैं, लेकिन परवरदिगार आलम हमारी इस खता से, हमारी इस गुनाह से, हमारे इस काम से तू क्या कर, हमें नजरअंदाज ना करना। ठीक है, यानी हमारा ये जो काम है, हमारा ये जो अमल है कि हम तेरी नाफरमानी कर रहे हैं, तेरे करीब जाने की वजह से जो है वो हम दूर होते जा रहे हैं, लेकिन तू हमें क्या करना, खुद से दूर ना करना, तू हमें नजरअंदाज ना करना, हमें तनहा ना छोड़ना, और मुझे अपने इंतकाम के ताजियानों से ना मारना, यानी वो चीजें जो रद्दुल अमल होती है, एक मकाफात अमल भी तो होता है ना कि इंसान कुछ अमाल अंजाम ऐसे देता है कि जिसका मकाफात हमें इस दुनिया में मिल जाता है, तो अल्लाह जब मकाफात लेने के लिए खड़ा होता है, वाकई वो है ना हमारे पास जरबुल मसल है कि अल्लाह की रस्सी जब तक ढीली है ढीली रहे, लेकिन जब टाइट हो जाती है तो फिर किसी का बस नहीं चलता है या नहीं है। तो ये हकीकत रखती है ये चीजें दुनिया में, हर चीज जो है ये जरूरी नहीं है कि इंसान मरने के बाद ही उस चीजों की सजाए पाएगा, नहीं, हमारे गुनाह इस तरह से हो जाते हैं कि कई गुनाह हमारे ऐसे हैं कि जिनकी सजाएं हमें इस दुनिया में भी और उस दुनिया में भी मिलनी है। खूब, अब यहाँ पर एक बंदा अपने माबूद से क्या कह रहे हैं कि खुदावंदे आलम अपने इंतकाम के ताजियानों से ना माना। वाकियन बहुत सख्त जुमला है, बहुत बड़ा जुमला है ये, खुदा के इंतकाम का ताजियाना बहुत सख्त है कि इंसान जब खुदा के ताजियानों के जिद में आ जाता है, जब उसके नीचे आ जाता है, तो कोई भी उसे बचा नहीं सकता। इंसान कितना भी हाथ पैर मार ले, फिर इंसान अल्लाह के गजब से नहीं बच सकता। और आज अपने फजल एहसान के वास्ते हमें अपनी नाराजगी के कामों से बचाए रखना खुदावंदे आलम, उससे इल्तिजा है कि आज के दिन हमारी वो चीजें कि जो तेरे फजल एहसान के वास्ते से जो तेरे मसलन अपनी नाराजगी के कामों, यानी वो चीजें जो वो काम के जो तुझे नाराज कर देते हैं, उन कामों से हमें क्या करना, बचा कर रखना। ए वो कि जो क्या है, ए रगबत करने वालों की आखिरी उम्मीद का, यानी जो इंसान रगबत करता है, जो इंसान मोहब्बत करता है, जो इंसान नजदीकी चाहता है, उसके अलावा अल्लाह के अलावा कोई जात नहीं है, अल्लाह की वो आखिरी जात है, अल्लाह ही क्या है, इंसान की आखिरी उम्मीद है। कि जब इंसान हर जगह से ठोकर खा जाता है, इंसान जब हर जगह से जवाब पा जाता है, तो इंसान के पास सिवाय दरे खुदा के कुछ भी नहीं बचता, खुदा के अलावा उसके पास कोई भी नहीं बचता। मैंने कई दफा आप लोगों को इतने दिनों में बताया कि इंसान कितना भी कोई किसी का हेल्प कर ले, कितनी भी मदद कर ले, कितना भी कोई किसी को सहारा दे दे, लेकिन एक ना एक दिन वो हाथ जरूर खींचता है अपना सिवाय दस्त खुदा के। अल्लाह अपने बंदे के सर पे से कभी अपना हाथ जो है नहीं उठाता। खुदा की जात वो है कि खुदा ना कभी जलील करता है अपने दर पे आए हुए लोगों को, ना कभी उसके राजों को फाश करता है, ना उसकी बातें कभी फैल पाती हैं, ना ये होता है कि उसके सवाल कभी बेजवाब रह जाएं। खूब, ये जात वो जात है जो मुकम्मल है खुद और मुकम्मल तरह से हमें जवाब देती है। ये खुदावंदे आलम की मेहरबान जात है कि जो हमारे लिए खुद है बहुत बड़ी नेमत है। अब वाकियन हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि परवरदिगार आलम तेरे जैसा रब हमारे पास है, इसलिए हम तेरे शाकिर हैं कि तेरे जैसा माबूद हमारे पास है, तेरे जैसा पालने वाला हम हमारे पास है। हम अपने आप को वाकियन हमारी जात फख्र के लायक है कि हमारे पास इतना बेहतरीन खुदा है और खुदा ने हमें इस लायक बनाया कि हम उस हक्कानियत की परस्तिश कर सकें, उस जात हक की हम इबादत कर सकें और हम अपने राहों को ना तब्दील कर सकें। उसने जिस तरह से हमें अब तक अपने जात की जो है इबादत करने के लायक बना कर रखा है, हम हमेशा उसी अकीदे और ईमान पर बाकी रहें और हमेशा उस जात हक की इबादतें करते रहें। अशक आज की शब की जो नमाज है, जो अमाल अंजाम देना है, वो कि अल्लाह मजलिस से फरमा रहे हैं कि चार रकत नमाज है, हर रकत में सूरह हम के बाद 13 मरतबा सूरह कद्र को पढ़ना है।
हम के बाद क्या है, 4 रकत नमाज है, हम के बाद क्या है, 13 मरतबा सूरह कद्र की तिलावत करनी है हमें, अपनी नमाज को जिस तरह से हम पढ़ते हैं वैसे ही तमाम कर लेना है। कोई सवाल है, माजर चाहूंगी, वक्त शायद ज्यादा हो गया है आप लोगों का आज। कोई सवाल है जी? वर्ड जो होता है लिमिट होती है, और इस तरह से लिमिट एक्चुअल जो उसका मीनिंग होता है वो है लिमिट। खूब, लेकिन इफ़त और पाकदामनी हम किस में यूज करते हैं? अपनी पाकदामनी के उसमें, मसलन इंसान एक खातून की जो एक पाकदामन, एक उसका जो किरदार होता है, उस चीजों में हम लाते हैं। एक्चुअली इसका जो है वो मीनिंग है लिमिट, एक हुदूद में रहना। तो ये जो पाकदामनी है और ये सारी चीजें हैं, उसके आप तशरीहात में जाएंगे तो आपको उसका मीनिंग समझ में आ जाएगा, लेकिन मामूलन जो इस्तेमाल होता है वो इन्हीं चीजों में इस्तेमाल होता है। तो इफ़त इंसान का जो अपनी एक खातून के लिए मामूलन इस्तेमाल होता है, कि एक खातून अपनी इफ़त पाकदामनी को बचाए रखे, जो उसकी लिमिट्स है ना जिंदगी की, एक औरत को किस तरह से जिंदगी करनी है, लिमिट्स है ना उसकी, तो वो लिमिट्स के लिए कहते हैं इफ्फत इस्तेमाल होता है। खूब, और किसी को सवाल? हारान, कोई इश्काल, कोई सवाल है, वरना खत्म करें क्लास। ओके ठीक है, चलो। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद वाले मुहम्मद, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, खुदा हाफिज़।